अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक, खुश आमदीद आपको मेरी एक नई वीडियो में शेख व्लॉग 96 में ओनली ऑन ट्रैक्टर फॉर सेल चैनल में। तो जनाब आज आपकी खिदमत में लेके हूँ बिग फिएट 85 HP में फॉर सेल है। गाड़ी की फुल लुक चेक करें, बम्पर, छत, हिच, बड़ी बैटरी के साथ सेल्फ स्टार्ट, अंदर लाइट वाला, इंजन मैकेनिकल का 0 मीटर, अगले रिम जंगाल, पीछे वाले अच्छी कंडीशन में, टायर अच्छे बड़े। और गाड़ी का मुकम्मल रिव्यू कर लें जनाब। बैक जो टायर हैं बिग टायर हैं, बड़े टायर हैं, ठीक है। छत शो पेटी का बहुत अच्छा खुश्क ट्रैक्टर है, जेनवन सामान बैक साइड पे देख लें, हिच लगी हुई है, छत बम्पर साथ मिलेगा आपको मुकम्मल सामान के साथ। ट्रैक्टर बहुत प्यारा, इंजन मैकेनिकल का, चलन चलाएगा, 85 HP है, मुकम्मल सामान के साथ मिलेगा जनाब। अंदर लाइट वाला बिग गाजिब भी इसको कहते हैं और 85 HP में बड़ा फीड भी कहते हैं। ट्रैक्टर का मुकम्मल रिव्यू कर ले। ट्रैक्टर का आपको सारी डिटेल देते हैं। और न्यू हॉलैंड कंपनी ने 85 HP में एक न्यू ट्रैक्टर 850 भी लॉन्च कर दिया है, तो वो भी बहुत जल्द लेके आएंगे आपके सामने। तो उससे पहले जिस भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गया तो शेख व्लॉग 96 चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर आने वाली फॉर सेल की वीडियो ट्रैक्टरों की आप तक पहुँच सके। हर किस्म ट्रैक्टरिंग फॉर सेल वीडियो लेके आता हूँ, तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पे लाइक कर दें। टाइम वेस्ट नहीं करते, रिव्यू वाल चलते हैं। मॉडल 2004 का है, 2004 मॉडल है, बिग गाजी। फ्रंट लुक चेक करें। लोकेशन इसके खानावाल की लोकेशन पे ये ट्रैक्टर देखा जा सकता है। इसकी अगर कीमत की प्राइस की बात करें जनाब, तो मालिक इसकी डिमांड कर रहा है 16 लाख रुपए। यस एंड नो, मौके पे शायद को कमी पेश हो जाए, वरना यस एंड नो है। जिस पर एक समझ में आए, मालिक का मोबाइल नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा है, मालिक से डायरेक्ट रब्ता कर लें। इसके अलावा टाइटल बॉक्स डिस्क्रिप्शन में लास्ट पे ओनर का मोबाइल नंबर मिल जाएगा, ओनर से रब्ता कर लें। बाकी मैं आपकी खिदमत में लेकर आता हूँ हर किस्म में ट्रैक्टर फॉर सेल वीडियो ऑर्डर न्यू। किसी और भी ने कोई भी ट्रैक्टर जल्दी उजार फॉर सेल करना हो तो मोबाइल स्क्रीन पे व्हाट्सएप नंबर शो हो रहा है मेरा, इस नंबर पर रब्ता करें। और टाइटल बॉक्स में या डिस्क्रिप्शन में ऊपर मिल जाएगा मेरा नंबर, फर्स्ट से सेकंड नंबर पे, ठीक है। हर किस्म ट्रैक्टर फॉर सेल वीडियो खरीदो फरोख्त के लिए रब्ता करें। बाकी मैं आपकी खिदमत में आज लेके आया था बिग गाजी। मुझे दे इजाज़त, वीडियो पे लाइक कर दें और अच्छा से कमेंट कर दें। थैंक्स फॉर वाचिंग शेख व्लॉग 96 बाट।